आप देख सकते हैं कि कोई आवाज़ नहीं आ रही। हमारी तरह बहुत सारे लोग भी परेशान होते हैं इन आवाज़ों से, जो कि जैसा कि आपको पिछली वीडियो में मैंने दिखाया तो बहुत ही ज़्यादा हॉरर उसकी वॉइस थी। तो क्या करें ऐसा, क्योंकि दरवाज़े की जो आवाज़ है ये खौफनाक होती है। रात के टाइम बहुत ज़्यादा खौफ आता है, जैसे कि आपने दूसरी वीडियो में देखा है, हम आपको दिखाते हैं। आधी रात का वक्त है और दरवाजे में से ऐसे चूं की आवाज़ आए तो आप क्या करेंगे? आधी रात थी, रात का वो पहर जिसमें से आवाज़ निकलते ही 14 तबक रोशन हो जाए और फिर एक आवाज़ का झोंका साथ ही आए, तो ऐसे में क्या करें? जी, जैसा कि आपने देखा वीडियो में, तो वाक़ई कोई ख़ौफ़ का मंज़र था। तो इसका क्या इलाज किया जाए, तो आपको हम दिखाते हैं इसका इलाज। उन सब के सुकून की एक ही दवा है और ये पीने वाली नहीं है, ये सिर्फ़ दरवाज़ों के जो कब्ज़े होते हैं उनको लगाने के लिए है। तो नाम तो मैं नहीं दिखाऊँगी, ऐसे मार्केट में पता है सबको, हार्डवेयर की शॉप पे मिल जाती है। तो मैंने इसलिए टेप थोड़ी-सी कर दी, लेकिन फिर भी नज़र आ रहा है। तो उसको यूज़ करने का मेथड यही है। आपने क्या करना है कि ये बारीक सा स्ट्रॉ, ये थोड़ा हार्ड है, ये इसके साथ ही मिलता है। तो इसकी ये थोड़ा-सा ये होल है, इसके ढक्कन में ही होल होता है और ये हमने ये एडजस्ट कर देना है इस तरह से। और फिर आप इसको दरवाज़े के जो कब्ज़े हों उस पे आप लगा दें। घड़ी की जैसे बैटरी जैसे सेल डालने वाली जगह होती है, वहाँ ज़ंग लग गया है, उस पे आप कर दें। तो ये इन सब चीज़ों के लिए एक ही है ये। इसी तरह की लाज़मी नहीं कि यही ली जाए, इसी तरह की और भी है, WD-40 इसको कहते हैं। तो आप ले लें और इससे अपना काम निकालें। चलिए अब हम आपको दिखाते हैं कि हमने इसका यूज़ कैसे किया है और रोज़-रोज़ की खौफ़नाक आवाज़ों से हम कैसे छुटकारा पाएँ। आइए हम आपको दिखाते हैं। एज़ यू कैन सी आवाज़ आ रही है, तो अब हम इसकी आवाज़ को करने लगे हैं अवॉइड। तो अब हम इसको करते हैं, जैसे कि हल्के से ये जॉइंट पे इसके जो, ठीक है, ये सारी जगह पे चला गया है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने ऊपर भी था, अभी आप देखें कोई आवाज़ नहीं, और नीचे भी हमने लगा दिया है इसके, देख सकते हैं गौर से। पहले यही दरवाज़ा था जिसकी आवाज़ बहुत ज़्यादा खौफनाक थी, अब ये आराम से जा रहा है और थोड़ा सा ये स्मूथ भी हो गया है। रोज़-रोज़ की ऐसी आवाज़ों से तो इंसान बहुत ज़्यादा तंग होता है और कितना सुकून हो गया कि आप जैसे चाहे मर्ज़ी आधी रात को भी दरवाज़ा खोलो तो कोई खौफ़नाक आवाज़ नहीं आएगी, वरना एक बड़ी ही अजीब सी ची आवाज़ आती है जिससे सब डिस्टर्ब होते हैं। तो कोशिश करें अपने घर में, अगर आप ये इतना बड़ा नहीं ले सकते बॉटल, तो छोटी भी आती है, 250 ml की भी आती है, वो आप ले सकते हैं। तो ये अपने घर में ज़रूर रखें, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि सेल काफ़ी देर बच्चों के टॉयज़ में भी पड़े रह जाएँ, तो वो ये होता है कि इन जगहों पे उनका ज़ंग पड़ जाता है। तो उससे भी आप उस ज़ंग को थोड़ा-सा हल्का-सा स्प्रे करें तो वो दूर हो जाएगा। तो ये चीज़ मैं ज़्यादा प्रेफ़र करती हूँ कि घर में ज़रूर होनी चाहिए और इसको आग से ज़रूर बचा के रखें, बच्चों की पहुँच से ज़रूर बचा के रखें। और वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें। और अगर आपको पसंद आई है तो आप कमेंट में ज़रूर लिखें कि मुझे वाक़ई आप लोगों को भी फ़ायदा हुआ है इस चीज़ से, और मेरे अलावा और भी सब इस थोड़ी टिप को ज़रूर जानते होंगे। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। और इसके अलावा अगर आपके पास WD-40 नहीं है तो कोई बात नहीं, आपके पास कोई सा भी ऑयल होना चाहिए। ऑयल आपके पास हो और आप उसको फिंगर पे यूँ लगा के आप इसके कब्ज़े पे लगा दें, ठीक है। ऊपर भी आप लगा सकते हैं, ठीक है। ऊपर भी आप लगा दें, सारे जगह पे, और नीचे भी लगा दें। उसके बाद जब आप दरवाज़ा अपना बंद करें, खोलें, कोई आवाज़ नहीं आएगी। जो इसकी एक ख़तरनाक सी आवाज़ होती है, वैसी साउंड जो होती है वो ख़त्म हो चुकी है। तो लाज़मी नहीं है कि हम सब वही परचेज़ करें। हम कोई सब ऑयल, वैसलीन, ये भी इनसे इन सब चीज़ों से हम लोग इस आवाज़ को ख़त्म कर सकते हैं।